अभी पहले का
Good morning, everyone. Good evening. Yeah, good evening. So I think you all remember that we all finished the political science chapter. Good evening, Pranav. We all have finished the political science chapter. And today, as I told you, that we'll be starting up with the economics chapter. Is there any problem in the first chapter, rather second chapter of political science? What is democracy? Why democracy? Great. So that means we can start up with the next chapter. So we can start up with the next chapter. The first chapter of economics, which is Story of Village Palampur. Right? So till now we have already finished the first chapter of geography, India size and location, and the first chapter of political science, what is democracy, why democracy. Today will be okay. Once you have a problem in the first chapter, please ask what question. I don't know about I don't know about the test yet, but you'll be informed about the test. Yes, ZANU PF ke bare mein beta, what is the trouble there? ZANU PF means Zimbabwe African National. Yeah, okay. Zimbabwe African National Union Political Front. That was a party that was there in Zimbabwe, and Robert Mugabe was its leader, the president of the party. This party helped Zimbabwe to attain its freedom, right? And Robert Mugabe also thus was involved or helped in getting Zimbabwe's freedom in 1980. After that, the same party won the elections and came in power in Zimbabwe, but started using unfair means and it started rejecting the judgments by the judiciary. It started changing the constitution in order to increase the power of its president. It started taking rights from the people, so it did not care about the rights of the citizens, and it did not care about the rule of law. Rule of law means the constitution, right? Any other problem, Vansh? What this is what you wanted to ask? Great. Okay. So anyone who has any other question from political science, so that today we can, if there isn't any question in political science, we can start up with your first chapter of economics. Story of Village Palampur. Shall I start? Okay. Great. So, story of Village Palampur. Palampur, वैसे तो अभी तक class 8th तक आपने economics नहीं पढ़ा है. ठीक है, इकोनॉमिक्स आपकी क्लास 9 से नया सब्जेक्ट शुरू हो रहा है. पॉलिटिकल साइंस आपको सिविक्स जैसा लगता होगा, सो नथिंग न्यू इन दैट सब्जेक्ट. हिस्ट्री और ज्योग्राफी भी आपने पढ़ी है. तो दिस टाइम वी आर स्टार्टिंग अप, आज आपका फर्स्ट चैप्टर इकोनॉमिक्स का स्टार्ट करने वाली हूँ. तो इकोनॉमिक्स की जो नई बुक, नया सब्जेक्ट, नया कंसेप्ट क्लास 9 से स्टार्ट हुआ है. It is, economics is something which is very important aspect about a country, right? Economics ko padhna bahut zaruri hai. Daily life mein, there are a number of things that deal with economics. So all the money matters, they come under, all the financial matters, they come under economics, right? Economy, economics.
मनी मैटर्स, फाइनेंशियल मैटर्स. तो इकोनॉमिक्स पढ़ना बहुत जरूरी है. नाउ यू पीपल आर ग्रोन इनफ दैट यू कैन अंडरस्टैंड द इकोनॉमिक मैटर्स और फाइनेंशियल मैटर्स ऑफ द कंट्री एंड कॉन्ट्रीब्यूट पॉजिटिवली इन द डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री, राइट? सो यू शुड बी नोइंग हाउ द इकोनॉमी ऑफ अवर कंट्री वर्क्स. कौन से जॉब्स हैं, कौन लोग क्या करते हैं, कहाँ से पैसे कमाते हैं, पैसे कहाँ जाते हैं, किस तरह पावर्टी से डील करना है, किस तरह हमें मींस ऑफ प्रोडक्शन से डील करना है, हर चीज हम आपके इकोनॉमिक्स में पढ़ेंगे. और अल्टीमेटली सारी चीजें घूम फिर के आएंगी फाइनेंशियल और मनी मैटर्स पे, राइट? सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू स्टडी इन इकोनॉमिक्स. पॉलिटिकल साइंस में घूम फिर के पॉलिटिक्स ऑफ द कंट्री पे आ जाती है, ठीक है, कि हमारी कंट्री की पॉलिटिक्स लीडरशिप कैसे चल रही है. ज्योग्राफी में हर चीज जो है वो हम कंट्री की फिजिकल फीचर्स के बारे में पढ़ते हैं, फिजिकल ज्योग्राफी, फिजिकल फीचर्स एंड कंट्री स्टडी ऑफ अर्थ विद रिस्पेक्ट टू आवर कंट्री. दूसरा हिस्ट्री में हम अपने कंट्री की हिस्ट्री, अपने कंट्री की या वर्ल्ड की हिस्ट्री पढ़ते हैं, ठीक है. इकोनॉमिक्स इज दैट पार्ट ऑफ सोशल स्टडीज वेयर वी आर गोइंग टू स्टडी द मनी मैटर्स और फाइनेंशियल मैटर्स ऑफ अवर कंट्री as well as of the world, right? So let's start up with the first chapter of economics. And let me tell you, economics is such a subject which is going to be your most scoring subject. सबसे ज्यादा marks आपके economics में आने वाले हैं, for sure. Although I want कि आपके सारे social studies में highest marks आए, लेकिन economics is the, you know, जिसमें वो कहते हैं ना scoring होता है. तो economics में आपके full marks, because it is easy. Very easy as well as the syllabus is very light. Not much of concepts are there. Also, it is very, very interesting. Paise mein toh sabka interest hota hi hai. So, today we are going to start up with the first chapter of economics, story of village Palampur. Ab, Palampur, as the name suggests, aapko lagta hoga that Palampur is a city of हिमाचल प्रदेश. हमारे इंडिया में जो हिमाचल प्रदेश स्टेट है उसमें जो पालमपुर है उसके बारे में है, नॉट एट ऑल. इट इज अ हाइपोथेटिकल विलेज. हाइपोथेटिकल का मतलब होता है विच इज नॉट एग्जिस्टिंग इन रियलिटी. सपोज्ड विलेज है. उन्होंने उस सपोज्ड विलेज का नाम पालमपुर रखा है. अब पालमपुर की कौन सी कहानी पढ़नी है हमने, किस कहानी के बारे में हमने पढ़ना है पालमपुर की, पालमपुर के फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बारे में पढ़ना है हमें, ठीक है. इकोनॉमिक्स में सबसे पहले और सबसे बेसिक बात जो की जाती है वो की जाती है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की. सो व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, राइट? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जो होता है दीज आर ऑल द मीन्स थ्रू विच things are produced and income is earned, right? All the means through which things are produced and income is earned. कौन कौन सी चीजें ऐसी हैं जो इकोनॉमी को चलाने में मदद करती हैं, कोई चीज मैन्युफैक्चरिंग में मदद करती हैं और फिर उससे हम इनकम जनरेट करते हैं. All these things come under factors of production, right? So village पालमपुर एक hypothetical village हमारी इस बुक में ली गई है जिसके हम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे. दैट इज द ऑल दोस थिंग्स व्हिच आर गोइंग टू हेल्प रन द इकोनॉमी ऑफ दैट विलेज. ऑल दोस फैक्टर्स व्हिच आर गोइंग टू हेल्प टू रन द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन द इकोनॉमी ऑफ दैट विलेज, दोस फैक्टर्स वी आर गोइंग टू स्टडी इन दिस चैप्टर स्टोरी ऑफ विलेज पालमपुर. कहानी, तो हम इसको कहानी की तरह ही पढ़ेंगे और कहानी की तरह याद रखेंगे, ठीक है. हम लोग ये नहीं सोचेंगे कि बहुत मुश्किल कंसेप्ट आने वाला है और ये फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते क्या है, हमने तो कभी सुना ही नहीं इसके बारे में. नो, डोंट इवन थिंक ऑफ दिस. एक मैं कहानी की तरह, एक अच्छी कहानी की तरह आपको एक ये चैप्टर सुनाने वाली हूँ और आप बड़े अच्छी तरह बड़े इंटरेस्ट से ये सारा सुनेंगे और याद रखेंगे, ठीक है. इतना याद रखेंगे कि एंड में अगर मैं कोई क्वेश्चन पूछूंगी आपसे तो आपको जरूरत ना पड़े उसे बुक में फटाफट ढूंढो मैम ने जो क्वेश्चन पूछा है. एक कहानी की तरह आपको उसकी पूरी स्टोरी याद रहनी चाहिए, राइट? सो लेट अस स्टार्ट.
I'm going to share the textual slide with you. जब ये textual slide मैं share करूंगी तो that would become easy for me and for you all also to understand the things. ओके आई होप यू ऑल कैन सी दिस चैप्टर हेयर. आप में से बड़े बच्चों ने ये चैप्टर पढ़ भी लिया होगा और बड़ी सारी चीजें आपको याद भी होंगी या नहीं भी होंगी. तो जैसा भी है हम ये चैप्टर अब पढ़ने वाले हैं. सबसे पहले स्टोरी ऑफ विलेज पालमपुर का ओवरव्यू. ओवरव्यू मतलब लेट अस सी कि क्या चीज है और क्या हम पढ़ने वाले हैं. तो सबसे पहले यू शुड नो दैट दिस पालमपुर विलेज इज अ hypothetical village. That means in reality it does not exist anywhere, right? Palampur naam ki वैसे हमारी जगह exist करती है लेकिन जिस village के बारे में यहाँ पे बताया गया है this village does not exist in reality. It is a hypothetical or a supposed village, right? Supposed village. So let's come to the main points here. सबसे पहले farming is the main activity of Palampur. As we know that in India in all the villages farming is always the main activity, right? So yahan par bhi farming main activity hai, right? So farming is the main activity, whereas other activities are also carried out but on a very limited scale. You might have had been to a village sometime. Bade bacche gaye honge village, koi bacche nahi bhi gaye honge, theek hai. विलेज में जब आप जाते हैं तो आप जैसे ही विलेज की का एरिया एंटर करते हैं, बाउंड्री एंटर करते हैं, यू सी लार्ज क्रॉप्स अराउंड यू नो ऑन द बोथ साइड्स ऑफ द रोड, लार्ज यू नो फील्ड्स ऑफ क्रॉप्स व्हिच आर देयर ऑन बोथ साइड्स ऑफ द रोड, ठीक है. एंड टिल यू रीच योर डेस्टिनेशन इन दैट विलेज यू keep finding cattle and bullock carts and tractors and fields and tube wells. You know, agar ek aap village scene ko ek apne dimag mein laye to aap kaise dekhte ho village ko, theek hai. Jaise hi village mein enter kiya, dono road ki dono side mein you see large fields of crop, uske baad cattle ja rahi hai idhar, cattle mein cattle, you all know what is cattle. Cattle kya hai? Buffaloes and cows, ठीक है. वो आगे पीछे जा रहे हैं, हॉर्सेस हैं, बुलक कार्ट्स चल रहे हैं, कच्चे पक्के हर तरह के मकान हैं, ठीक है. कहीं पर लोग फार्मिंग कर रहे हैं, कहीं पर लोग अपने बुलक कार्ट्स चला रहे हैं, कोई ट्रैक्टर चला रहा है, कोई कैटल रेयर कर रहा है, एंड यू नो कोई नदी से पानी भरने आ रहे हैं. तो दिस इज द होल कंसेप्ट ऑफ विलेज, राइट. और ये जो विलेज का ये जो कंसेप्ट है, ये जो ओवरव्यू है, ये जो सीन है, ये हमारा पिछले कई सौ सालों से चलता आ रहा है और अभी भी यही चल रहा है, ठीक है. अभी भी आज भी हमारे कई इंडिया में खेत हैं जहां पर हल और जिसे ऑक्स कहते हैं, जिसे बुल्स या ऑक्स की हेल्प से खेतों में हल चलाए जाते हैं, ठीक है. अभी भी हर सारे खेतों में ट्रैक्टर यूज नहीं होता है खेत जोतने के लिए, अभी भी बुलक की मदद से वहां पर हल प्लो किया जाता है फील्ड्स को विद द हेल्प ऑफ ऑक्स एंड बुल्स. द फील्ड्स आर प्लोड. प्लो करना मतलब खेतों को जोतना, ठीक है. यही आज से 2000 साल पहले भी ऐसे ही खेती होती थी, आज भी वैसे ही खेती हो रही है. इसका मतलब ये है कि हमारी विलेजेस अभी पूरी तरह मॉडर्नाइज नहीं हुई है. Although you might find most of the villages having those modern tools and techniques and machinery with them, but still you can find
many farmers, many small farmers using the traditional ways of plowing the field, right? तो विलेज पालमपुर भी ऐसा ही एक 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 मिक्सचर है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी भी है वहां पर और ट्रेडिशनल भी है, राइट? तो फार्मिंग मेन एक्टिविटी है, स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग, डेली डेयरी प्रोडक्ट्स भी बनते हैं वहां पर, मैन्युफैक्चरिंग भी थोड़ी बहुत होती है, ट्रांसपोर्ट, कई लोग उसमें ट्रांसपोर्टेशन में भी हैं। ट्रांसपोर्ट का मतलब कोई बस चलाता है, कोई बुलक कार्ट्स चलाता है, कोई हॉर्स कार्ट्स या चैरियट्स जिन्हें कहते हैं वो चलाते हैं। तो गाँव में जिस तरह का भी ट्रांसपोर्ट आगे पीछे, कोई ट्रक चलाता है, कोई ऑटो चलाता है सामान आगे पीछे लेके जाने के लिए लोगों को, तो ट्रांसपोर्टेशन में भी है कई लोग। कई लोग डेयरी फार्मिंग भी करते हैं, दैट मीन्स दूध बेचना, दूध से जुड़े प्रोडक्ट्स को बनाना और बेचना, ठीक है? और ये काम भी होता है, लेकिन ये थोड़े कम लिमिटेड स्केल में हो रहा है। मोस्टली वहां पर फार्मिंग की जाती है, राइट? नाउ in order to carry out farming and the other activities which I have just mentioned, there is need of various resources. Farming ke liye kis cheez ki resource ki zarurat hoti hai, kya chahiye? Sabse pehle farming ke liye hame land chahiye, theek hai? Matlab natural resources, land chahiye, barish chahiye, fertile soil chahiye. So we need natural resources. We also need man made items such as plows, tractors, fertilizers, many tools which would help us to plow the field, transportation, dairy manufacturing ke liye bhi bahut sari man made cheeze chahiye. We also need human effort, theek hai? Ye sare kaam karne ke liye sabse zaruri kaam hai, sabse zaruri cheez hai human efforts. Without human efforts nothing is going to be done, farming or any other activity, it is all done by humans, राइट? तो ह्यूमन एफर्ट की जरूरत है, ठीक है? तो हमें किस किस की जरूरत पड़ती, चीजों की जरूरत पड़ती है ये सारी एक्टिविटीज करने के लिए? हमें नेचुरल रिसोर्सेज की जरूरत पड़ती है, मैन मेड रिसोर्सेज की जरूरत पड़ती है, ह्यूमन एफर्ट्स की जरूरत पड़ती है और मनी की जरूरत पड़ती है, पैसे की जरूरत भी पड़ती है ना, पैसे के बिना तो काम नहीं चलता। इवन विलेजेस में पीपल वर्क इन ऑर्डर टू अर्न मनी, कहीं ना कहीं से पैसे आना बहुत जरूरी है, ठीक है? यस, दैट कैपिटल इज द राइट वर्ड गगनजोत, बट विल कम टू इट लेटर ऑन। सो अभी मनी समझिए आप, ठीक है? तो अब हमने इस चैप्टर में यही पढ़ना है, हाउ दीज रिसोर्सेज विच वी हैव जस्ट टॉक्ड अबाउट, द नेचुरल रिसोर्सेज, मैन मेड रिसोर्सेज, ह्यूमंस एंड मनी, दे आर ऑल कंबाइंड इन ऑर्डर टू गेट द डिजायर्ड गुड्स एंड सर्विसेज इन विलेज पालमपुर. How these things are combined in order to get the desired goods and services in that village, Palanpur, right? अब Palanpur का सीन बताते हैं, मतलब वहाँ पर क्या सिचुएशन है। तो Palanpur is not a very very backward village. It is an example of a bit modern village where the villages and the roads are well connected. That means roads वहां पर अच्छी बनी हुई है। दूसरा and it is the this village Palanpur is connected to the nearby villages of Raiganj and Shahpur through roads. ये दो इसके nearby village है, एक Raiganj. Raiganj एक बड़ी village है which is 3 kilometers from Palanpur, and there is also a small town called Shahpur near that village, right? तो ये इन चीजों से वेल कनेक्टेड है हमारा जो पालमपुर गांव है। उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम इज आल्सो गुड, राइट? सो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में बुलक कार्ट्स चलते हैं, टोंगास चलते हैं, यू ऑल नो अबाउट टोंगास, हॉर्स चैरियट्स टाइप के होते हैं ये टोंगास, जो घोड़े, ठीक है? टोंगास चलते हैं, बुलक कार्ट्स चलते हैं, बोगीज चलती हैं, बोगीज होगी कि जो बुलक कार्ट्स जिन्हें की तरह ही बनते हैं, वुडन पूरी ऊपर से कवर्ड होती हैं, बुलक कार्ट्स तो ओपन होते हैं ना, तो बोगीज जो है वो क्लोज्ड होती हैं, ऊपर से कवर्ड होती हैं पूरी, वो भी चलाई जाती हैं, ठीक है? दे आर कवर्ड, दे आर लोडेड विद जैगरी एंड अदर कमोडिटीज, एंड देर आर मोटरसाइकिल्स, जीप्स, ट्रैक्टर्स एंड ट्रक्स ऑल्सो विच आर यू नो कम्यूटिंग ऑन दोस
roads, well connected roads. Let's come about who all live in that village. There are 450 families. It's a small village, and 450 families are living in that village, right? All these families, they belong to different castes, high caste, low caste. Caste system, सबको पता है क्या है हमारी कंट्री का. तो आई डोंट नीड टू टीच यू कास्ट सिस्टम हियर, राइट? सबको इतना पता है कि हमारे देश में चार कास्ट जो है, हमारे जो प्रेवलेंट है, कौन कौन सी? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र. ठीक है, इसमें हाई कास्ट में आ जाते हैं जो हाईएस्ट कास्ट है वो ब्राह्मण आ जाते हैं, और जो लोएस्ट कास्ट गिनी जाती है वो गिनी जाती है शूद्र, जिनको शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स भी कहा जाता है. यस गुरसिमरन, ब्राह्मण जो है वो हाई कास्ट आते हैं. और ओके, तो 450 फैमिलीज रह रही हैं, जिनमें से अपर कास्ट फैमिलीज एंड रेस्ट 370 families जो रह गई हैं, they belong to other castes, right? उसमें से मैं अभी आपको बता देती हूँ, 1/3 belong to scheduled castes और Dalits. That means 450 में के 1/3 हो गए 150 families जो हैं, they are Dalits. Scheduled castes को Dalits भी कहा जाता है, ठीक है? तो they belong to the lower caste families. तो ये हमारा सोशल कंसेप्ट हो गया इस विलेज का, कि वहां पर 450 फैमिलीज हैं, जिसमें से 80 अपर कास्ट है और 150 शेड्यूल कास्ट हैं. बाकी जो हैं वो मिडिल कास्ट जो होती हैं, जो क्षत्रिय और वैश्य, ट्रेडर्स वगैरह वो हैं, राइट? उसके बाद एज वी वर टॉकिंग अबाउट द इंफ्रास्ट्रक्चर इन द विलेज, सो इट हैज वेल कनेक्टेड रोड्स, गुड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम. The houses, mostly the houses of all the upper caste people are large and pakka houses. You all know about pakka houses, which are made of brick and cement, right? So 80 families जो हैं, उनके house बड़े हैं और पक्का है, means bricks और cement के बने हुए हैं, पक्के घर बने हुए हैं, ठीक है? उसके बाद most of the village have the kacha houses, which are made of mud and straw, aur un kacche houses mein zyada tar rehti hain scheduled caste, 80 jo 150 families hain scheduled caste ki, aur kuch aur poor farmers rehte hain, theek hai? To log ameer bhi hain us village mein aur gareeb bhi hain, aur zyada gareeb hain kam ameer hain, theek hai? Uske baad us village mein electricity supply bhi achhi hai, ठीक है? ट्यूबवेल्स चलते हैं, ट्यूबवेल्स पता है आपको, ग्राउंड वाटर से जो पानी निकलता है मोटर से और खेतों को दिया जाता है, उसे कहते हैं ट्यूबवेल. तो ट्यूबवेल्स भी चलते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी है तो ट्यूबवेल अच्छी तरह चल पाते हैं. 3 स्कूल है वहां पे, 2 प्राइमरी और 1 हाई स्कूल, राइट? प्राइमरी हेल्थ सेंटर भी है वहां पे जो गवर्नमेंट चलाती है, और एक प्राइवेट डिस्पेंसरी भी है. सो ओवरऑल दिस विलेज पालमपुर इज fairly well developed hai, jisme there is well developed system of road, transport, electricity, irrigation, schools, education, and healthcare, har cheez wahan par available hai, right? So we are now, we have understood the whole, you know, scenario of this village Palampur. To hame pata chal gaya ki wahan par kya kya kaisa kaisa hai, ठीक है? तो इस इमेजिनरी विलेज में हम अब पढ़ेंगे कि कौन कौन सी एक्टिविटीज लोग कर रहे हैं, ठीक है? तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोडक्शन एक्टिविटीज वी आर गोइंग टू लर्न हियर. प्रोडक्शन एक्टिविटीज मींस वो काम जिसके थ्रू कुछ प्रोड्यूस किया जा रहा है और इनकम जनरेट की जा रही है. प्रोडक्शन का सबसे बड़ा लिंक होता है इनकम के साथ, राइट? तो प्रोड्यूस हो रहा है चीजें और इनकम उससे जनरेट हो रही है, दोज आर द प्रोडक्शन एक्टिविटीज, राइट? सो मोस्टली आवर विलेजेस हैव गॉट फार्मिंग एज द मेन प्रोडक्शन एक्टिविटी, राइट? और नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज हमारे कंट्री में कौन सी है? स्मॉल मैन्युफैक्चरिंग, ट्रांसपोर्ट, शॉपकीपिंग एक्सेट्रा. तो इस विलेज में भी फार्मिंग और दूसरी नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज, मेन एक्टिविटी होगी फार्मिंग
और नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज में वो सारी एक्टिविटीज आ गई हैं जो फार्मिंग के अलावा लोग कर रहे हैं. ठीक है, नेक्स्ट इज द नेक्स्ट टॉपिक विच वी आर गोइंग टू स्टडी इज ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन. अब प्रोडक्शन होती कैसे है, वॉट आर द वेरियस रिक्वायरमेंट्स ऑफ प्रोडक्शन. ठीक है, अभी हमें पता चल गया कि विलेज पालमपुर कैसी है, उसमें कौन कौन रह रहे हैं, कैसे रह रहे हैं, किस तरह के लोग रह रहे हैं, अपर कास्ट लोअर कास्ट, वहां पर फैसिलिटीज कैसी हैं. अब हमने देखना है कि वहां पर प्रोडक्शन कैसे ऑर्गेनाइज की जाती है, काम कैसे करते हैं लोग. ठीक है, सो प्रोडक्शन होती क्या है एक्चुअली. द मेन एम ऑफ प्रोडक्शन इज टू प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेस. कुछ भी प्रोड्यूस करना, चाहे वो गुड्स हैं, चीजें हैं, या वो सर्विसेज हैं. सर्विसेज क्या होती हैं, गुड्स जनरेट करना सबको पता है. गुड्स कौन कौन से जनरेट होते होंगे एक वैसे, अदरवाइज अगर वी लुक अराउंड व्हाट ऑल गुड्स आर जनरेटेड प्राइमरी से लेके, आई मीन फार्मिंग प्रोडक्ट से लेके मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट तक बहुत सारे प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस होते हैं. ठीक है, क्रॉप्स, जितने भी क्रॉप्स हैं फार्मिंग प्रोडक्ट्स में आ जाते हैं, जितने भी पल्सेस हैं फार्मिंग प्रोडक्ट्स में, वेजिटेबल फार्मिंग प्रोडक्ट्स में आ जाते हैं, फ्रूट्स फार्मिंग प्रोडक्ट्स में आ जाते हैं. ठीक है, ये तो होगी खाने की चीजें जो फार्मिंग प्रोडक्ट्स में आ जाती हैं. डेयरी आइटम्स जितनी भी हैं उनकी प्रोडक्शन होती है, प्लस जितने भी आपके फर्नीचर, आपके क्लोथ्स, बर्तन, आर्टिफैक्ट्स जो आपके घर में सजावट की चीजें हैं, बिजली का सामान, सब कुछ, बाकी सारा इंडस्ट्री प्रोड्यूस करती है. ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग होती है उनकी. सो गुड्स दो तरह के जनरेट होते हैं, एक नेचुरल गुड्स, दूसरे मैनमेड गुड्स. दोनों जनरेट करती हैं ह्यूमन बीइंग्स, फार्मिंग के थ्रू नेचुरल गुड्स प्रोड्यूस करते हैं और मैन्युफैक्चरिंग के थ्रू मैनमेड प्रोडक्ट्स हम प्रोड्यूस करते हैं. सो दीज आर द प्रोडक्ट्स विच आर प्रोड्यूस्ड थ्रू वेरियस थिंग्स एक्टिविटीज. दूसरे होते हैं, प्रोड्यूस करते हैं हम सर्विसेस. सर्विसेस कौन सी होंगी, सर्विस होगी कारपेंटर की सर्विस, कॉबलर की सर्विस, गोल्डस्मिथ, आयरन स्मिथ, टीचर, डॉक्टर, इंजीनियर, आर्किटेक्ट, व्हाट एल्स लेबरर्स की भी सर्विस होती है. तो हर तरह की सर्विस जो प्रोड्यूस होती है वो भी प्रोड्यूस की, उसको भी हम प्रोडक्शन के अंदर डालते हैं. ठीक है, so the main aim of production is to produce goods and services that we want. किसी भी चीज की जरूरत होती है तो वो प्रोड्यूस की जाती है किसी ना किसी तरह. ठीक है, सो देयर आर फोर रिक्वायरमेंट्स फॉर प्रोडक्शन. किसी भी तरह की प्रोडक्शन करने के लिए चार बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं. कौन कौन सी हैं, लैंड, लेबर, कैपिटल एंड ह्यूमंस. लैंड, लेबर, कैपिटल, ह्यूमन कैपिटल. ठीक है, अब इसमें कंफ्यूजन है. एक, लेबर और ह्यूमन को अलग अलग क्यों किया गया है, लेबर भी तो ह्यूमन होती है. ठीक है, और दूसरा है कैपिटल और ह्यूमन कैपिटल, इनमें क्या फर्क है. आई मीन द फर्स्ट वन इज फिजिकल कैपिटल एंड सेकेंड इज ह्यूमन कैपिटल. दोनों को कैपिटल कहा गया है तो वो दोनों एक क्यों नहीं है, और फिर लेबर को ह्यूमन कैपिटल से अलग क्यों कहा गया. तो इस ये जो क्वेश्चन है इनके आंसर will soon be getting on to these answers, right? So the first requirement of production, any type of production, is land and other natural resources like water, forest, minerals, etc. For producing any type of thing, we require, the first and the foremost thing that we require is land on which that thing would be produced. पहली requirement आपने तुम्हें डाली, it is land, right? What is the second requirement here? This is Vaishnav Tomar. Please apne aap ko mute kijiye beta. Okay, the second requirement is labor. Labor hoti hai the people who will do the work. Actually, जो ग्राउंड लेवल पे जो काम करेंगे वो लोग, उन्हें कहते हैं हम लेबर. लेबर दो तरह की होती है, स्किल्ड और अनस्किल्ड. ठीक है, स्किल्ड लेबर होती है जिसमें कुछ तरह की स्किल्स चाहिए होती है.
ठीक है, सम प्रोडक्शन एक्टिविटीज रिक्वायर हाईली एजुकेटेड वर्कर्स टू परफॉर्म नेसेसरी टास्क, ठीक है, उसके बाद ये हो गई स्किल्स, और दूसरी हो गई अनस्किल्ड लेबर, जो जैसे स्किल्ड लेबर हमारी आईटी इंडस्ट्री में स्किल्ड लेबर चाहिए होती है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जब कुछ ऐसी कॉम्प्लिकेटेड चीजें प्रोड्यूस करनी होती हैं तो स्किल्ड लेबर चाहिए होती है, कई जगह पे अनस्किल्ड लेबर चाहिए होती है, जैसे सड़क बनानी है, जैसे पत्थर तोड़ने हैं, जैसे रेत उठानी है, जैसे पैकेजिंग करनी है, किसी डब्बे बंद करने हैं, डब्बे बनाने हैं, बंद करने हैं, अनस्किल्ड लेबर चाहिए, उसमें कोई स्पेशल तरह की स्किल्स नहीं चाहिए, एनीवन कैन डू इट, राइट? सो देयर आर टू टाइप्स ऑफ लेबर्स, स्किल्ड एंड अनस्किल्ड लेबर्स, राइट? तो वो अपनी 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 जगह अपना अपना जो काम है वो लेबर ये करती है. लेबर इज ऑलवेज हायर्ड. लेबर क्या होती है एक्चुअली, जो हायर की जाती है काम करने के लिए. लेबर का अपना, लेबर अगर हम कह रहे हैं ना कि ये लेबर है, लेबर मतलब कि वो उनका वो काम अपना नहीं है, कोई उनसे काम करवा रहा है. समझना इस बात को अच्छी तरह और याद रखना, लेबर जहां पर हम काम कर रहे हैं इसका नाम ले रहे हैं, इसका मतलब लेबर जो प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस कर किए जा रहे हैं वो लेबर के प्रोडक्ट्स नहीं है, वो सिर्फ वहां पर काम कर रहे हैं, अपनी सर्विसेज दे रहे हैं लेबर, ठीक है. और जो प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, ठीक है, वो किसके हो रहे हैं, वो किसके हो रहे हैं, वो प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं जो एंटरप्रेन्योर हैं, जो ओनर्स हैं इस उस इंडस्ट्री के, उनके प्रोडक्ट्स हैं, उन लोगों को हम ह्यूमन कैपिटल कहते हैं. ह्यूमन कैपिटल एंड लेबर आर टू डिफरेंट थिंग्स, राइट? ह्यूमन कैपिटल के बारे में हम ज्यादा पढ़ेंगे, आपका नेक्स्ट चैप्टर जो है आपका ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का जो चैप्टर है उसमें पढ़ेंगे हम, आपका पीपल एज अ रिसोर्स जो आपका चैप्टर है उसमें हम ह्यूमन कैपिटल के बारे में अच्छी तरह पढ़ेंगे. देयर यू विल अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन लेबर एंड ह्यूमन कैपिटल. फॉर द टाइम बीइंग आप इतना सोचिए, समझिए कि लेबर होगी जो हायर्ड लोग होते हैं, हायर किए हुए, और ह्यूमन कैपिटल होगी जो नॉलेज और एंटरप्राइज बनाते हैं, सारी चीजों को इकट्ठा करते हैं, लैंड लेते हैं, लेबर को हायर करते हैं, पैसे देते हैं काम करने के लिए और प्रोडक्ट्स बनवाते हैं. That is called human capital. I think you have got the difference between labor and human capital now. Now the last requirement is the physical capital. Physical capital होती है actually में वो चीजें जो हम काम करने के लिए input करते हैं जिनका, ठीक है. Third requirement is physical capital, which is the inputs required at every stage during production. So physical capital दो तरह की होती है, fixed capital और working capital. Fixed capital मतलब कि जितनी भी building है उसमें जो machinery लगी हुई है, ठीक है, capital हो गई वो चीजें जो जरूरत है कुछ produce करने के लिए चीजों को, ठीक है. किन किन चीजों की जरूरत होती है, मशीनरी की जरूरत होती है, टूल्स की जरूरत होती है, बिल्डिंग बनानी होती है, फैक्ट्री बनानी भी तो होती है जिसके अंडर कुछ काम होगा, जहां पर मशीनें लगाई जाएंगी, ठीक है. तो वो सारी होती है फिक्स्ड कैपिटल. फिक्स्ड मींस एक बार ले ली तो वहीं पर है, फिक्स्ड रहेंगी, ठीक है. एक फार्मर का जो प्लो है, जो हल है, वो उसके लिए फिक्स्ड कैपिटल है, ठीक है. एक एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर का जो कंप्यूटर है वो उसका फिक्स्ड कैपिटल है. एक गारमेंट मैन्युफैक्चरर की जो स्विंग मशीन है वो उसकी फिक्स्ड कैपिटल है. तो फिक्स्ड कैपिटल वो सारे प्रोडक्ट्स, वो सारे इनपुट्स हैं जो कुछ चीज बनाने के लिए चाहिए होते हैं, उन्हें कहते हैं फिक्स्ड कैपिटल. टूल्स, मशीन्स, बिल्डिंग्स, ठीक है. तो ये फिक्स्ड इसलिए कहा जाता है क्योंकि दे कैन बी द सेम थिंग कैन बी यूज्ड ओवर मेनी मेनी इयर्स. एक ही चीज जो है, अब रोज के रोज बिल्डिंग थोड़ी चेंज होती है प्रोडक्शन के लिए, रोज के रोज मशीन्स नहीं चेंज करते, रोज के रोज टूल्स नहीं चेंज करते. वो चीजें जो एक बार ले ली या बना ली कुछ प्रोड्यूस करने के लिए उन्हें कहते हैं फिक्स्ड कैपिटल. नाउ कम्स द वर्किंग कैपिटल. वर्किंग कैपिटल होता है जो चीजें रोज के रोज चाहिए होती है प्रोडक्शन में. वो क्या है,
दो चीजें हैं, वर्किंग कैपिटल रॉ मटेरियल एंड मनी इन हैंड. ठीक है, जो पैसा हमें रोज के रोज नई नई रॉ मटेरियल खरीदने के लिए चाहिए वो हो गया वर्किंग कैपिटल, काम करने के लिए जो रोज के रोज चीजें चीजों की जरूरत पड़ती है. और रॉ मटेरियल के जो है वो ऐसा नहीं है कि एक बार खरीद लिया तो कई सालों तक हम सेम रॉ मटेरियल से चीजें बनाते रहेंगे. नहीं, सपोज मैंने बॉटल बनानी है, बॉटल बनाने के लिए प्लास्टिक रॉ मटेरियल है, किसी प्लास्टिक इंडस्ट्री से मैं प्लास्टिक मंगवाऊंगी, प्लास्टिक की जो छोटे छोटे बने हुए आते हैं जिनको फुला के गर्म करके फुला के बॉटल बनती है प्लास्टिक की, वो जो उसे कहते हैं प्री फॉर्म. तो प्लास्टिक बॉटल्स की जो प्री फॉर्म है उसको, वो हमारा रॉ मटेरियल है. वो आज ली मैंने, सपोज 10 बोरी मैंने प्री फॉर्म ली और अगले दो दिन में मैंने उसकी 10,000 बॉटल्स बना के बेच ली. ठीक है, रॉ मटेरियल मुझे दोबारा चाहिए और चाहिए, रोज के रोज हर दो दिन के बाद मुझे रॉ मटेरियल चाहिए. वो चीजें जो सर्कल में चलती रहती है उन्हें वर्किंग कैपिटल कहा जाता है. वो दो चीजें हैं, एक रॉ मटेरियल, दूसरा पैसे, मनी इन हैंड. ठीक है, आज मुझे पैसे मिले जो मैंने बॉटल्स बेची उसके पैसे लिए, उस पैसों से मैंने पेमेंट की अपने रॉ मटेरियल की और प्रीफॉर्म खरीद लिया. ठीक है, प्रीफॉर्म लेके बॉटल्स बना के फिर बॉटल बेची, बॉटल से पैसे आए, पैसे मैंने उसको दिए, उससे रॉ मटेरियल लिया. तो पैसे वर्किंग कैपिटल जो है उसमें आते हैं मनी इन हैंड, जो आपके हाथ में पैसे हैं जिससे आप रोज के खर्चे कर रहे हैं. ठीक है, वो और रॉ मटेरियल. दीज फोर थिंग्स टुगेदर मेक फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. ठीक है, so every production is organized combining land, labor, physical capital and human capital which are known as factors of production. physical capital, I'll again repeat, physical capital होता है जो हम काम करने के लिए जिन चीजों की जरूरत होती है, काम करने के लिए जिन चीजों की जरूरत होती है. physical capital के अलावा हमारे land है जिसपे काम करते हैं हम. ठीक है, लेबर है जो काम करती है, ह्यूमन कैपिटल है जो काम करवाती है. ठीक है, और लास्ट में आती है फिजिकल कैपिटल. फिजिकल कैपिटल मींस वो चीजें जिनसे काम होता है. ठीक है, काम कर रहा है कोई, काम करवा रहा है कोई, लेकिन वो काम कैसे हो रहा है, किन चीजों से हो रहा है, उन चीजों को कहते हैं फिजिकल कैपिटल. ठीक है, फिजिकल कैपिटल दो तरह की होती है, फिक्स्ड और वर्किंग. ठीक है, फिक्स्ड कैपिटल हो गई जो एक बार ले ली चीज हमने और कई सालों तक उसी चीज से हम काम चलाएंगे, जैसे टूल्स, मशीन्स एंड बिल्डिंग, राइट. और दूसरा होता है वर्किंग कैपिटल. वर्किंग कैपिटल मींस रोज के रोज जो चीजें हमें चाहिए होती हैं, जैसे दो ही चीजें हैं वर्किंग कैपिटल में, रॉ मटेरियल एंड मनी इन हैंड और कैश इन हैंड. मनी इन हैंड और कैश इन हैंड एंड रॉ मटेरियल, दीज टू आर द वर्किंग कैपिटल. हैव यू अंडरस्टूड द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन? हैव यू ऑल अंडरस्टूड द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन? ओके, ग्रेट, गुड गुड सिमरन, नमीश, दैट्स नाइस. सो इन चार चीजों को कहते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. तो आपको अगर क्वेश्चन आता है एक्सप्लेन द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, you will write that every production is organized by combining four factors of production: land, labor, physical capital and human capital, and physical capital is further divided into fixed and working capital. That's it. ठीक है, अब ये तो हमने common चीजें पढ़ी, अब हम किसकी कहानी पढ़ रहे हैं? पालमपुर की. ठीक है, अब पालमपुर में ये सारे factors of production कैसे काम में आ रहे हैं? ठीक है, अब पालमपुर में हम वापस जाते हैं और पढ़ते हैं कि पालमपुर में ये सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कैसे काम कर रहे हैं. सबसे पहले लैंड. किसी भी कंट्री में, किसी भी एरिया में, किसी भी विलेज में लैंड इज ऑलवेज फिक्स्ड. जो चीज नहीं चेंज हो सकती है वो है लैंड. लैंड जितना है उतना ही रहेगा. आपको लगता है अर्थ पे लैंड जो है वो बढ़ या कम हो सकता है? कम चाहे हो सकता है, चाहे, क्योंकि समुद्र में आने से, तूफान आने से, समुद्र की लेवल बढ़ने से लैंड थोड़ा कम हो सकता है, लेकिन बढ़ कैसे सकता है? बढ़ने का तो कोई कोई साधन नहीं है या कोई जरिया नहीं है लैंड को
बढ़ने का. सो लैंड इज ऑलवेज फिक्स्ड. अगर हमारी विलेज में 100 हेक्टेयर ऑफ लैंड है जो कल्टीवेबल लैंड है, कुछ लैंड पे तो लोग रहेंगे. लैंड कैसे कैसे यूज होता है सबको पता है, यूजेस ऑफ लैंड. लैंड कैन बी यूज्ड फॉर सेटलमेंट, रहने के लिए. लैंड कैन बी यूज्ड फॉर बिल्डिंग ऑफ रोड्स एंड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, राइट. लैंड कैन बी यूज्ड फॉर बिल्डिंग ऑफ फैक्ट्रीज एंड शॉप्स एंड अदर थिंग्स. लैंड कैन बी यूज्ड फॉर कल्टिवेशन, ठीक है. सो और कुछ वेस्ट लैंड होता है. वेस्ट लैंड मीन्स जो किसी काम का नहीं आता. सो दीज आर द यूजेस ऑफ हाउ लैंड कैन बी यूज्ड इन डिफरेंट वेज, ठीक है. अब लैंड जो है वो फिक्स्ड है, ठीक है. कल्टिवेबल लैंड अगर एक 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 हमारी जैसे पालमपुर है, पालमपुर में 75% ऑफ पीपल हु आर वर्किंग आर डिपेंडेंट ऑन फार्मिंग. जो काम कर रहे हैं लोग उसमें 75% लोग जो हैं वो फार्मर्स हैं. 75% लोग जो हैं वो फार्मर्स हैं, ठीक है. ओनली 25% आर डूइंग अदर वर्क. तो जो 75% फार्मर्स हैं उनके लिए जो लैंड है जिसपे उन्होंने काम करना है, इट इज फिक्स्ड, वो बढ़ेगा नहीं. उसी फार्म उसी लैंड पे उन्होंने क्रॉप्स लगाने हैं, ठीक है. तो यहां पर लिखा हुआ है दैट सिंस 1960 देयर हैज बीन नो एक्सपेंशन इन लैंड एरिया अंडर कल्टीवेशन, ठीक है. जितना लैंड वेस्ट लैंड और जितना लैंड वो कल्टीवेट करने के लिए यूज कर सकते थे उन्होंने कर लिया है, ठीक है. अगर लैंड फिक्स्ड है, ध्यान से सुनना, अगर लैंड फिक्स्ड है तो उससे प्रॉब्लम क्या आएगी कि क्रॉप प्रोडक्शन भी लिमिटेड रहेगी. अगर हमें ज्यादा प्रोड्यूस करना है तो ज्यादा लैंड चाहिए, लेकिन लैंड ज्यादा नहीं हो सकता. हमने उसी थोड़े से लैंड से ही, क्योंकि पॉपुलेशन तो बढ़ती है दिन ब दिन, तो उसी थोड़े से लैंड से ही हमें इतना प्रोड्यूस करना है जिससे सबका पेट भर सके, ठीक है. तो उस थोड़े से लैंड से कैसे प्रोड्यूस किया जा सकता है, आपको पता है थोड़े लैंड से ज्यादा प्रोड्यूस करने के लिए हमें मॉडर्न फार्मिंग टेक्निक्स, यस गुरसिमरन, मिक्स क्रॉपिंग ठीक है, वही मैं कह रही हूँ कि हमें मॉडर्न फार्मिंग टेक्निक्स को यूज करना पड़ेगा, ठीक है. सो व्हाट इज द वे थ्रू विच वी कैन ग्रो मोर फ्रॉम द सेम लैंड, ठीक है. अब यहां पर दिया हुआ है कि द स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ मेजरिंग लैंड इज हेक्टेयर. हेक्टेयर होता है 100 मीटर स्क्वायर या 100 स्क्वायर मीटर. एक हेक्टेयर इज इक्वल टू 100 स्क्वायर मीटर्स, ठीक है. तो हमारी जो पालमपुर है उसमें जितना भी लैंड है वो फिक्स्ड है, ठीक है. और अब हमने ये देखना है कि जो फिक्स्ड लैंड है उसको उसमें जो यील्ड है, यील्ड क्या होता है, क्रॉप प्रोडक्शन ऑन अ पीस ऑफ लैंड, जितना भी यील्ड है उसे इंक्रीज कैसे किया जाए. थोड़े लैंड पे अगर आज 100 किलो वीट उग रही है तो 10 साल बाद उसी लैंड से 500 किलो वीट हम कैसे उगा सकते हैं, ठीक है. क्योंकि तो बढ़ जाएगी, पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, और पॉपुलेशन बढ़ने के साथ साथ हमें ज्यादा जरूरत होगी. निखिल बेटा विल यू म्यूट योरसेल्फ. निखिल थैंक यू बेटा. ओके, तो अब कैसे, अब क्रॉप्स जो हैं, अलग अलग तरह के क्रॉप्स लगाए जाते हैं एक पर्टिकुलर लैंड पे, ठीक है. तो पालमपुर में रेनी सीजन में खरीफ क्रॉप उगाया जाता है. खरीफ क्या होता है, खरीफ वो क्रॉप होता है जो रेनी सीजन में उगाया जाता है, ठीक है. मतलब आजकल के सीजन में वो क्रॉप उगाया जाता है और अक्टूबर नवंबर में उसको हार्वेस्ट किया जाता है, ठीक है. खरीफ क्रॉप कौन से लगते हैं वहां पर, ये भी याद रखना है बेटा, खरीफ और राबी क्रॉप. खरीफ आर द क्रॉप्स विच आर ग्रोन इन रेनी सीजन एंड हार्वेस्टेड इन द मंथ ऑफ अक्टूबर एंड नवंबर, और राबी आर द क्रॉप विच आर ग्रोन इन द मंथ्स यू नो आफ्टर खरीफ क्रॉप्स. रबी क्रॉप्स लगाए जाते हैं खरीफ क्रॉप के बाद इन द मंथ्स ऑफ नवंबर एंड दिसंबर, एंड दे आर हार्वेस्टेड इन द मंथ ऑफ अप्रैल, ठीक है.
दो तरह के क्रॉप्स लगते हैं. तो ड्यूरिंग रेनी सीजन फार्मर्स ग्रो ज्वार एंड बाजरा. कौन से खरीफ क्रॉप्स उगाते हैं? वो ज्वार और बाजरा. और रबी क्रॉप कौन सा उगाते हैं? वो वीट. ठीक है, रबी क्रॉप हो गया जिसे नवंबर दिसंबर, आपको पता है ना वीट जब कटती है पंजाब में तो कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है, जरा बताइए मुझे. वीट हार्वेस्ट का जो सीजन होता है अप्रैल में, बैसाखी. बैसाखी, गुड. तो इसी तरह आप याद रखेंगे, वेरी गुड, इसी तरह आप याद रखेंगे कि वीट जो है वो रबी क्रॉप है क्योंकि उसे हार्वेस्ट अप्रैल में किया जाता है. इसका मतलब उसे उगाया जाएगा नवंबर दिसंबर में. ठीक है, तो नवंबर दिसंबर में जो क्रॉप उग रहा है वो रबी है और वीट है. ठीक है, और रेनी सीजन में जो क्रॉप उग रहा है वो खरीफ है. राइस इज अनदर खरीफ क्रॉप, लेकिन पालमपुर में राइस नहीं उगाए जा रहे. पालमपुर में खरीफ क्रॉप में उगाया जा रहा है ज्वार एंड बाजरा विच आर मेनली एनिमल फूड्स, जिसे फॉडर कहा जाता है. ठीक है, ये ज्यादातर एनिमल्स या कैटल को फीड करने के लिए यूज होता है, उसे कहते हैं फॉडर, FODER, फॉडर. फॉडर मीन्स द प्लांट्स विच आर ग्रोन फॉर फीडिंग द कैटल, कैटल को खिलाने के लिए. तो खरीफ क्रॉप उगाया जाता है, रबी क्रॉप उगाया जाता है, और जितना भी सरप्लस होता है वीट का या किसी भी क्रॉप का वो बेचा जाता है रायगंज की मार्केट में जाके. रायगंज याद होगा, रायगंज क्या है? द नियर बाय बिग विलेज ऑफ पालमपुर. पालमपुर का जो नियर बाय नेबरिंग विलेज है, जो एक बड़ा विलेज है पालमपुर से, उसका नाम है रायगंज. तो रायगंज में एक्सेस ऑफ वीट इज सोल्ड. ठीक है, ऑल्सो सम फील्ड्स, इन सम फील्ड्स शुगर केन इज ऑल्सो ग्रोन. लेकिन शुगर केन एक ऐसा क्रॉप है जो पूरे साल उगाया जाता है. ठीक है, कुछ फील्ड्स में शुगर केन भी उगाया जाता है. तो शुगर केन वाले जो लोग हैं वो वीट या बाजरा नहीं उगा सकते, वो सिर्फ शुगर केन उगाएंगे क्योंकि पूरे साल शुगर केन उगेगा. बाकी बाजरा और ज्वार 3-4 महीने में बड़ा हो जाता है और वीट भी 3-4 महीने में बड़ी हो जाती है. ठीक है, इसलिए वीट और बाजरा को इंटरचेंज करके उगा सकते हैं लोग. लेकिन शुगर केन जहां पे उगाएंगे वहां पूरा साल शुगर केन लगेगा, उसे काटेंगे दोबारा शुगर केन लगाएंगे पूरा साल शुगर केन लगेगा. ठीक है, तो शुगर केन भी बहुत सारे फील्ड्स में लगाया जाता है. एंड इट्स रॉ फॉर्म, दैट इज जैगरी. जैगरी किसे कहते हैं? गुड़. इट इज सोल्ड टू ट्रेडर्स इन शाहपुर. शाहपुर क्या है? जो नियर बाय टाउन है, विलेज नहीं है शाहपुर, टाउन है, जहां पर गुड़ या जैगरी बेची जाती है. ठीक है, तो अभी इन्होंने बताया कि किस तरह के क्रॉप्स उगाए जाते हैं. ठीक है, अब इन क्रॉप्स की यील्ड को ज्यादा करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, वो पढ़ना है हमने. तो खरीफ, रबी और शुगरकेन जैसे क्रॉप्स वहां पे उगाए जाते हैं. ठीक है, द मेन रीजन व्हाई फार्मर्स आर एबल टू ग्रो 3 डिफरेंट क्रॉप्स इज बिकॉज दे हैव वेल डेवलप्ड सिस्टम ऑफ इरिगेशन. इरिगेशन का भी हमने थोड़ी देर पहले भी पढ़ा, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी से ट्यूबवेल बड़े अच्छे चलते हैं. तो अगर ट्यूबवेल है तो वहां पर इरिगेशन फैसिलिटीज अच्छी हैं. मुझे लगता है कि आप सबको पता होगा कि इरिगेशन का मतलब क्या होता है. इरिगेशन का मतलब होता है खेतों में पानी देना. ठीक है, तो जब भी हम फार्मिंग की बात करते हैं, इरिगेशन जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है फार्मिंग में. इरिगेशन के बिना क्रॉप्स तो उगाए नहीं जा सकते. ठीक है, तो इरिगेशन नेचुरली इरिगेट कैसे होते हैं? जो पानी मिलता है वो रेन से मिलता है. लेकिन आपको पता है कि पूरी हमारे कंट्री में पूरे साल तो रेन होती नहीं है, सिर्फ रेनी सीजन में 2 महीने रेन होती है. बाकी क्रॉप्स को पानी देने के लिए हम ट्यूबवेल्स का यूज करते हैं या कैनाल सिस्टम. लेकिन कैनाल सिस्टम पालमपुर में नहीं है, वहां पर इरिगेशन हम किससे कर रहे हैं? ट्यूबवेल से. ट्यूबवेल होता है ग्राउंड वाटर. ग्राउंड वाटर को जब हम मोटर लगा के, बड़ी मोटी पाइप लगा के ग्राउंड से बाहर खींचते हैं, इट इज कॉल्ड एज ट्यूबवेल. ठीक है, तो पुराने जमाने में पर्शियन व्हील को यूज किया जाता था पानी निकालने, पानी देने के लिए. ठीक है, पर्शियन व्हील क्या है?
अभी मैं दो मिनट बाद आपको पर्शियन व्हील की फोटो दिखाऊंगी जिससे आपको पता चल जाएगा. पर्शियन व्हील वॉज अ ट्रेडिशनल सिस्टम, एन ओल्ड सिस्टम ऑफ इरीगेटिंग द फील्ड्स, जिसमें एक व्हील घूमता था जिसमें से पानी निकल के फील्ड्स में जाता था और फील्ड्स में पानी दिया जाता था. ठीक है, तो वो उससे ज्यादा पानी नहीं दिया जाता, स्मॉल फील्ड्स को इरीगेट किया जाता है. बट इलेक्ट्रिक का रन ट्यूबवेल्स जो होते हैं, दे कुड इरीगेट मच लार्जर एरियाज ऑफ लैंड मोर इफेक्टिवली. ठीक है, तो बाय मिड 1970s द एंटायर कल्टिवेटेड एरिया ऑफ 200 हेक्टेयर कल्टिवेटेड एरिया है, उससे कल्टिवेट किया जाता था, कल्टिवेट किया जाने शुरू कर दिया उन्होंने ट्यूबवेल से. पर्शियन व्हील जो है वो बंद कर दिया काम, क्योंकि इट वॉज नॉट वेरी एफिशिएंट और इफेक्टिव. ठीक है, लेकिन हमें इतना भी पता है कि हमारे इंडिया में सारे विलेजेस में इतना वेल डेवलप्ड इरिगेशन सिस्टम नहीं है, सारे विलेजेस में इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, सारे विलेजेस में ट्यूबवेल्स नहीं है. ठीक है, कई जगह पर तो ग्राउंड लेवल, जो ग्राउंड वाटर है उसकी लेवल इतनी कम है कि वो बाहर निकाला ही नहीं जा सकता. ठीक है, तो ओनली 40% ऑफ द टोटल कल्टिवेटेड एरिया ऑफ इंडिया कैन बी इरिगेटेड. इरिगेटेड कैसे, मतलब इरिगेशन का मतलब होता है जब हम आर्टिफिशियली पानी देते हैं फील्ड्स को. तो जितना भी टोटल कल्टिवेटेड एरिया है इंडिया में, उसमें से हम सिर्फ 40% को ट्यूबवेल या केनाल से पानी दे सकते हैं. ठीक है, बाकी 60% ऑफ आवर फार्मिंग इज ओनली डिपेंडेंट अपॉन रेन, रेनफॉल पे डिपेंड करती है. तो ये जो हमारा पालमपुर है, the villages of Palampur are lucky enough to have the well developed irrigation system for them. They are among those 40% people. ठीक है, अब एक तो irrigation मदद करती है अच्छी फसलें उगाने में, दूसरा एक और method उन्होंने किया है multiple cropping का. Means when more than one crop can be grown on a piece of land during a year. Multiple cropping अभी हमने पढ़ा, कौन सी मल्टीपल क्रॉपिंग करते हैं, वो राबी सीजन में वीट लगाते हैं और खरीफ सीजन में बाजरा और ज्वार लगाते हैं. दिस इज कॉल्ड एज मल्टीपल क्रॉपिंग. ठीक है, और बीच में फील्ड्स में वीट और बाजरा, और बीच में सीजन में वो पोटैटोज भी लगाते हैं. ठीक है, राबी और खरीफ के सीजन के बीच में अगर उनके पास टाइम मिलता है. बेटा आई हैव नो नमीश, आई हैव नो आइडिया ऑन दिस. अभी मुझे रोहिल सर से बात करनी है कि आपकी क्लास है कि नहीं है सोशल स्टडीज की. डोंट वरी, यू विल कम टू नो अबाउट दैट. ओके, ठीक है. अब दूसरे मेथड क्या है प्रोडक्शन इंक्रीज करने, एक तो मल्टीपल क्रॉपिंग हो गया, दूसरा हो गया कि यील्ड. यील्ड मैंने दोबारा बोला, यील्ड क्या होता है, क्रॉप प्रोड्यूस्ड ऑन अ गिवन पीस ऑफ लैंड इन वन सीजन. क्रॉप प्रोड्यूस्ड ऑन अ गिवन पीस ऑफ लैंड इन वन सीजन is called as yield. तो yield को बढ़ाने के लिए, मतलब एक piece of land में जितना crop उगता है उसे हम yield कहते हैं, तो उस yield को बढ़ाने के लिए हम और क्या कर सकते हैं? हम कर सकते हैं कि जो traditional seeds हैं, traditional जो seeds होते हैं, जो natural जिस जगह पर अब seeds उगाए जा रहे हैं, उन seeds को हम genetic engineering के through ऐसा बना सकते हैं जिससे कि वो ज्यादा प्रोड्यूस कर सकें. एक वीट की स्ट्रिंग से अगर 10 दाने निकलते हैं, तो जेनेटिक इंजीनियरिंग करके हम हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स बना सकते हैं. हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स होता है जिससे एक स्ट्रिंग से 10 की जगह 100 दाने वीट के निकले. ठीक है, लेकिन अगर हमने HYV या हाई यील्डिंग वैरायटी ऑफ सीड लगाने हैं, उसके लिए हमें अगर इतना ज्यादा क्रॉप चाहिए तो हमें उसमें इनपुट ज्यादा देना पड़ेगा. वेरी गुड कृष्णन, फर्टिलाइजर यूज करना पड़ेगा और इनपुट ज्यादा देना पड़ेगा, मींस फर्टिलाइजर यूज करने पड़ेंगे, ज्यादा पानी देना पड़ेगा. ठीक है, यस, इट नीड्स टू मच ऑफ केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स. ठीक है, तो ग्रीन रेवोल्यूशन 1960s में आया था इंडिया में,
जिससे कि नॉर्दर्न स्टेट्स काफी इंडिया की जो है वो ग्रो की थी, क्योंकि उन सबको हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स मिले थे और इरिगेशन फैसिलिटीज दी गई थी, कैनाल सिस्टम बना के, ट्यूबवेल्स बना के, जिससे कि बहुत सारे फार्मर्स को बहुत फायदा हुआ था। ठीक है, तो हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स में हम देते हैं मॉडर्न इनपुट्स लाइक ट्रैक्टर्स एंड मॉडर्न मशीनरी, ट्यूबवेल्स, इलेक्ट्रिसिटी, डैम्स से हम इरिगेशन कैनाल्स बना के उनको देते हैं। तो ये सारी चीजें मिलजुल कर हम यूज करेंगे इन ऑर्डर टू इंक्रीज द यील्ड ऑफ द क्रॉप। ऑलराइट, ठीक है। तो फार्मर्स ऑफ पंजाब, हरियाणा एंड वेस्टर्न उत्तर प्रदेश वर द फर्स्ट टू ट्राई द मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स इन इंडिया। ठीक है, मैंने अभी बताया पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में कौन सा रेवोल्यूशन आया था, ग्रीन रेवोल्यूशन, जिसके थ्रू ये सारी चीजें प्रोवाइड की गई थी फार्मर्स को और उनसे ज्यादा यील्ड करवाया गया था। ठीक है, पालमपुर में भी द यील्ड ऑफ वीट फ्रॉम ट्रेडिशनल वेराइटी वॉज 1300, लेकिन पहले वो 1300 किलो पर हेक्टेयर यील्ड होता था, लेकिन हाई यील्डिंग वैरायटी से और मॉडर्न मशीनरी से उनका 3200 किलो पर हेक्टेयर शुरू हो गया, 1300 से 3200, राइट, ऑलमोस्ट 3 times उनकी प्रोडक्शन इंक्रीज हो गई है, ऑल बिकॉज ऑफ द मॉडर्न और हाई यील्डिंग वैरायटी ऑफ सीड्स। तो हम अपना आज की स्टोरी यहां खत्म करते हैं। उससे पहले फर्टिलाइजेशन बेटा, तभी तो हम अब सबसे पहले ये देखिए, ये है हमारे मॉडर्न फार्मिंग टेक्निक, सबको दिख रहे होंगे, यहाँ पे मैंने जूम किया है थोड़ा, फार्म मशीनरी, हाई यील्डिंग वैरायटी ऑफ सीड्स, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स, डैम्स, कैनाल्स फॉर इरिगेशन, डीजल चलाने के लिए ट्रैक्टर, पंप सेट्स, इलेक्ट्रिसिटी, ये सारे हैं हमारे मॉडर्न फार्मिंग टेक्निक। इससे हम अपना यील्ड ये लिखा हुआ है, यील्ड हो गया द क्लॉक क्रॉप प्रोड्यूस्ड ऑन अ पीस ऑफ लैंड इन पर हेक्टेयर, वो यील्ड होता है। तो यील्ड को इंक्रीज करने के लिए हम सारे ये मॉडर्न टेक्निक्स यूज करते हैं। एज समबडी ऑफ यू हैज राइटली रिमार्क कि ज्यादा प्रोडक्शन के लिए हम लैंड को डीजनरेट कर देते हैं। डीजनरेट करने का मतलब केमिकल्स, पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स जब हम छिड़कते हैं उस पे, जो केमिकल फर्टिलाइजर छिड़कते हैं उससे क्या हो जाता है कि हमारा जो लैंड है वो डीग्रेड होना शुरू हो जाता है। डीग्रेड, लैंड डिग्रेडेशन के बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। आज हमने जितना पढ़ा बेटा आपको समझ आया? मैं अभी I'll just have a quick revision of what we studied today. सबसे पहले हमने देखा कि हमारा जो हाइपोथेटिकल विलेज है पालमपुर, उसमें वो एक मॉडर्न वेल डेवलप्ड विलेज है जिसमें हर रोड सिस्टम अच्छा है, इलेक्ट्रिसिटी अच्छी आती है, इरिगेशन सिस्टम अच्छा है, घर भी पक्के हैं, कुछ लोगों के अपर कास्ट के लोगों के अच्छे घर हैं, पक्के घर हैं, और जो लोअर कास्ट है वो मड और स्ट्रॉ के घरों में रहते हैं। 150 families belong to Dalit and 80 families belong to upper caste. Most of the people, they have farming as their main activity, but others have got non-farming activities also, like shopkeepers, transportation workers, many small manufacturers and all. ठीक है, उसके बाद हमने पढ़ा कि what are the factors of production. 4 major factors of production are there: land, labor, physical capital and human capital. राइट, फिजिकल कैपिटल जो है इट इज फर्दर डिवाइडेड इनटू फिक्स्ड कैपिटल एंड वर्किंग कैपिटल। उसके बाद हमने देखा कि पालमपुर में लैंड इज फिक्स्ड, लैंड फिक्स्ड है तो उसको यील्ड पर हेक्टेयर को इंक्रीज करने के लिए हमने मॉडर्न फार्मिंग टेक्निक्स को यूज करना पड़ेगा। तो पालमपुर ने वैसा ही किया। यस, आई विल सेंड द नोट्स बेटा, डोंट वरी। तो फार्मर्स ने ऐसा ही किया और क्या किया कि 1300 पर हेक्टेयर, 1300 किलो पर हेक्टेयर से उनकी यील्ड जो है वो 3200 केजीज पर हेक्टेयर हो गई। राइट, नाउ बिफोर आई स्टॉप दिस क्लास, आई एम गोइंग टू शेयर द पर्शियन व्हील विद यू, द फोटोग्राफ ऑफ पर्शियन व्हील। मे बी बड़ों को पता हो कि पर्शियन व्हील क्या है, लेकिन शायद किसी को ना भी पता हो, तो उसके लिए मैं अभी आपको पर्शियन व्हील की फोटो दिखाती हूँ। ये रहा,
Can you see this Persian wheel, everyone? बड़ी टीवी में बड़ी मूवीज में आपने देखा होगा कि ऐसे ये बाल्टी ये घूमता है पूरा, ये पूरा व्हील घूमता है, पानी नीचे से वेल से पानी निकलता है और जब वो घूम के बाल्टी उल्टी होती है तो वो किसी चीज में पड़ता है, जिस चीज से पानी आगे, ये देखो वो बना के केनाल बना के आगे पानी जा रहा है. दिस इज पर्शियन व्हील. गॉट इट? सो आई एम गोइंग टू एंड द क्लास नाउ. विल मीट नेक्स्ट Friday and we'll complete this chapter. Okay? Okay, beta. Thank you so much. Thank you, everyone.